Hello everyone, welcome to Shampoo's life. Mainly it's Shampoo's day-to-day activity. I try to upload if I get the time. So today what he is doing now, he's in terrace and just sleeping and scratching and playing. Normally he likes to sleep and eat, and sometimes he likes to play if somebody is playing. तो पहले वो क्या करता था, ही वॉज नॉट लुकिंग एनी वेयर रैदर देन डाउन. अभी तो नीचे और ऊपर भी थोड़ा देखने लगा है. तो ही इज़ टू मच इन टू बाइटिंग. उसका वो हैबिट है कुछ कुछ बाइट करते रहना. सो आई हैव टू ऑलवेज चेक वट एवर ही इज़ बाइटिंग. शैम्पू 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 नो. सुनता नहीं है. मतलब प्रीवियसली ही यूज़ टू लिसन इफ़ आई एम सेइंग नो नो नो. अभी तो टेरेस में रहता है और सब कुछ खाते रहता है. बट देखो उसको फेंक भी दिया, फिर से